दोस्तों, कुछ दिन पहले हमारे कैप्टन कूल कहे जाने वाले महेंद्र सिंह धोनी ने जब संन्यास लिया था, उसके बाद कड़कनाथ का फार्मिंग स्टार्ट किया था। और वही सोचकर अगर आप भी कड़कनाथ का फार्मिंग करना चाहते हैं तो आपका ये डिसीजन गलत हो सकता है, क्योंकि वो महेंद्र सिंह धोनी है, उनका 1000 नहीं 5000 किलो के हिसाब से भी मुर्गी सेल हो सकता है। लेकिन आज के डेट में अगर कोई किसान कड़कनाथ का सेल करना चाहता है तो मात्र 350 से 400 रुपये प्रति किलो के हिसाब से ही उसे रेट मिल पाता है। इसलिए आप 1000 रुपये में सेल करने की बात सोच करके फार्मिंग स्टार्ट न करें, आपको नुकसान हो सकता है।